ओरिजिनल यूरो आर है टाइप आर, और इसका जो ब्लॉक है वो अपग्रेड है 2.4 लीटर पे, और जो इसका हेड है वो बिल्ट है, जिसमें हम 3.2 ड्रैग कार्टर्स की कैम्स चला रहे हैं विद स्पॉटिंग मोड्स। गाड़ी में 6 स्पीड LSD गियर है, कंपटीशन का 6 स्पॉक स्टेज 5 का क्लच है। क्या बोला तूने? Ella K20 Typo versus Redline K20 for your according 85 to better luck next time. Redline.